मालिक। हाँ बोलो। ये अपना जीसीबी पाया था आज। हाँ जीसीबी पाया था देखने के लिए। हाँ तो इसका गेट खोल रहा हूँ हाँ। तो आवाज आ रही है मालिक। कौन सी आवाज? आप देखिए थोड़ा। हाँ देखा, सुनाओ। मार डाला है। अबे ये कौन सी आवाज है? मालिक है अब तो मैकेनिक ही बताएगा इसका जीसीबी का। ठीक है मैकेनिक को बुलाओ। कौन से मैकेनिक को बुलाना है? अरे वही मैकेनिक पकवान भाई। ठीक मालिक।